खबर उत्तरकाशी से है, जहां बारिश का कहर लगातार जारी है। आपको बता दें कि मौत को दावत देती नदी सामने आ रही है। आपको बता दें उत्तरकाशी में लगातार बारिश हो रही है और जनजीवन पर इसका खासा असर भी देखने को मिल रहा है। नदियां जो कि पूरी तरह से उफान पर हैं और जो भी इस नदी को पार कर रहे हैं उनके लिए ये किसी मौत के नदी से कम नहीं है। जान जोखिम में डालकर लोग पुल को पार करने के लिए मजबूर हैं। आपको बता दें कि जलस्तर बढ़ने से नदी नाले पूरी तरह से उफान पर पहुंच चुके हैं। ऐसे में एक जगह से दूसरे जगह जाने में लोगों को खासी दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। हालांकि नदियों पर पुल की भी कोई व्यवस्था नहीं है। आखिर कब तक ऐसे हालात बने रहेंगे, ये भी कई सवाल उठ खड़े हो रहे हैं। आपको यह बता दें कि प्रशासन भी इस मामले में सुध नहीं ले रहा है। चैन की नींद सोता हुआ प्रशासन दिखाई दे रहा है, क्योंकि नदी और नाले जो कि बारिश के चलते पूरी तरह से उफान पर पहुंच चुके हैं। आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरह से नदी का ये जल स्तर बढ़ा हुआ है। एक तरफ से दूसरे तरफ जाने के लिए लोग किस तरह से लोहे की तार का इस्तेमाल कर रहे हैं, क्योंकि पुल की कोई व्यवस्था नहीं है। यानी कि जान हथेली पर रखकर ये सभी लोग नदी को पार कर रहे हैं। जरा सी भी लापरवाही हो, चूक हो तो अंदाजा लगा सकते हैं कि उनकी जान भी जा सकती है। लेकिन प्रशासन इस पूरी गतिविधि पर नजर नहीं रख रहा है। तस्वीरें खुद बयां कर रही हैं कि कितनी मुश्किलों भरा ये सफर है इन सभी लोगों का, जो कि एक तरफ से दूसरे तरफ जाने के लिए सिर्फ लोहे के तार का इस्तेमाल कर रहे हैं। अंदाजा लगा सकते हैं कि जरा सा इनका हाथ फिसला कि वो नदी के आगोश में भी जा सकते हैं।